Now we will do one more exercise of lesson 3, that is matches. इसमें हमें एक कॉलम के वर्ड्स को दूसरे कॉलम के वर्ड्स से मैच करना है. नंबर 1 इज ब्रेड. ब्रेड को हम मैच करेंगे बटर से. ओके चिल्ड्रन. नंबर 2 निडल. इसको हम मैच कर रहे हैं थ्रेड से. नंबर 3 डोर. इसको हम मैच करेंगे विंडो से. ओके. नंबर 4 इज डे. डे को हम मैच करेंगे नाइट से. ओके चिल्ड्रन. नंबर 5 इज लॉक. लॉक को हम मैच कर रहे हैं की से. ओके. Dear children, you have to write this work in your copy and learn.